नोएडा की सरकारी जमीन पर किए गए अवैध अतिक्रमण पर नोएडा अथॉरिटी लगातार एक्शन ले रही है। शहर में नॉलेज पार्क के पास बनी इमारत का अवैध हिस्से में गुरुवार को भी तोड़फोड़ जारी रही। पूरा अवैध हिस्सा ढाए जाने के बाद ही यह अभियान रुकेगा। इस भूखंड में अधिक निर्माण कार्य कर लिया गया है। बड़े हुए हिस्से को ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण ने पहले सील कर दिया था। इसके बाद तोड़फोड़ शुरू कर दी गई। गुरुवार को भी तोड़फोड़ की कार्रवाई जारी रही। बताया जा रहा है कि जब तक पूरा निर्माण गिरेगा नहीं, तब तक ये अभियान जारी रहेगा।